Hello everyone, welcome back to our channel Success Edutech. Don't forget like, share and subscribe to our channel. My name is Gajanan. Today we are continuing our chapter number 1 from geometry, that is a similarity. In similarity, we have already learned. In previous lecture, we have covered what is meant by ratios of an area of a triangles, basic proportionality theorem, and a conversion of basic proportionality theorem. We have explained the conversion of basic proportionality theorem in details. All these 3 points we learned details and problems on the ratios of a area of a triangles. We have seen and a practice set 1. We have already solved these 4 points in the previous 2 lectures. Now today we are continue our chapter, that is today's topic is properties of an angle bisector. Properties of an angle bisectors of a triangles and problems on this and problems on a basic proportionality theorem. Today we are seeing one problem on properties of angle bisector and one problem on basic proportionality theorem. And the properties of an angle bisector theorem, we are seeing these topics in today's session. Now without wasting time, now continue our session with properties of a angle bisector of a triangles. Now let's see first of all what statement said. In the statement, the bisectors of an angle of a triangle divide the opposite side to the angles in the ratio of a remaining sides. Means kya ho raha hai, kya kehta hai, the bisectors of an angle of a triangles, कोई भी bisectors of an angle triangles divide side opposite to the angle. जो angle रहेगा इसके opposite में जो sides रहेगी उसे 200 में divide करता है in the ratio of their remaining 2 sides. ये side छोड़ के जो दो sides बचती है इन दोनों को ratio में equal proportion में बताता है. This is a theorem. अगर मान के चलो मेरा एक ट्रायंगल है, मैंने यहाँ पे एंगल बाइसेक्टर निकाला, तो आगे की साइड ये दो जो लाइन रहेगी इसका रेशियो इसके बराबर रहेगा, जो रिमेनिंग 2 साइड बची हुई है मेरी, ये 2 साइड्स इसके इक्वल में रहेगा और प्रोपोर्शन में रहेगा. दिस इज द एंगल बाइसेक्टर्स ऑफ अ ट्रायंगल्स. नाउ लेट्स सी द प्रूफ. इन ट्रायंगल एबीसी, एक ट्रायंगल दिया है एबीसी, इसका एंगल सी इज अ इंटरसेक्ट एट अ bisectors. Angle C का जो bisector है वो intersect कर रहा है AB को at a point E. This is given. तो prove क्या करना है, AE upon EB equal to AC upon CB. आपको ये prove करना है. So today we are prove this statement और अब prove करना है आपको ये theorem. So सबसे पहले construction करना है मुझे. एक triangle draw करूँगा मैं. Triangle draw कर लिया उसका. तो मैं AC लाइन एक्सटेंड करते जाऊंगा थोड़ी दूर तक. देन आई एम ड्रॉइंग अ पैरेलल लाइन टू द CE. अगर CE को पैरेलल लाइन ड्रॉ करूँ कहाँ तक, जो मेरी AC एक्सटेंड हुई है उसे टच होने तक. सो जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिलेगा दैट गिव्स अ नाम, नेम इज D, उसे नाम देना है D. इतना कंस्ट्रक्शन होने के बाद लेट्स सी द प्रूफ ऑफ द स्टेटमेंट. ट्रायंगल ड्रॉ कर लेता हूं एक बार. So now let's see, ray CE, ये जो CE ray है, CE, now let's see, angle ABC, इसमें क्या है देखिए अभी, CE, ये जो CE है, ये CE क्या रहेगा, parallel to BD, and AD will be the transversal, so angle ACE, ये जो angle रहेगा, ACE is corresponding to CDB, इसे correspondence रहेगा,
ए एंगल की वैल्यू अगर एक्स है तो एंगल की वैल्यू क्या रहेगी, एक्स डिग्री रहेगी। सो बाय करस्पॉन्डिंग एंगल टेस्ट वी कैन से दिस इज अ वन इक्वेशन नंबर वन। नाउ टेक अ ट्रांसवर्सल बी सी, अभी क्या करना है आपको, ए ट्रांसवर्सल देना है। कौन सी, यू हैव टू टेक दिस इज अ ट्रांसवर्सल। अगर मैं ए ट्रांसवर्सल ले रहा हूँ तो मेरा एंगल ई सी बी, ई सी बी ए जो एंगल रहेगा इसके साथ ये एंगल ये रहेगा, किससे, अल्टरनेट एंगल से दोनों सेम रहेगे। सो दिस इज माई सेकेंड इक्वेशन। सो बट एंगल ए सी ई, ए सी ई कॉन्करेंट टू ई सी बी, सो ये क्योंकि दोनों सेम है वी कैन से दैट एंगल सी बी डी, सी बी डी कॉन्करेंट टू सी डी बी। तो हम क्या कह सकते हैं, अगर ये दोनों सेम है तो ए और ए सेम हो चुका है, ए और ए सेम हो चुका है फिर, तो हम दोनों क्या कहेंगे, सी डी बी सिमिलर टू सी बी डी, सी डी बी सिमिलर टू सी बी डी। सो अगर ये दोनों सेम हो चुके हैं तो ये दोनों साइड्स क्या रहेगी, अपोजिट साइड इसकी सेम रहेगी दोनों एंगल्स की। सो वी गेट सी बी इक्वल टू सी डी। सो हमें फोर्थ नंबर का इक्वेशन मिल चुका है, सो फोर्थ नंबर का इक्वेशन मिल चुका है। इसके बाद इन ट्रायंगल ए बी डी, इन ट्रायंगल, अभी देखिए ट्रायंगल कौन सा लेना है आपको, अभी एक कंप्लीट ट्रायंगल है ए बी डी, ई सी इज पैरेलल टू बी डी। अगर ई सी जो है ई सी इज पैरेलल टू बी डी, देन वी कैन से दैट ए ई, ए ई अपॉन ई बी इक्वल टू ए सी अपॉन सी डी। सो हम कह सकते हैं ए सी अपॉन सी डी, बिकॉज दिस आर ट्राइंगल्स टू साइड्स। अगर ये दोनों सेम है, पैरेलल है, तो हम लिख सकते हैं ए सी अपॉन सी डी, ए सी अपॉन सी डी इक्वल टू ए ई अपॉन ई बी बाय बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। सो हमें सी बी मिल चुका है, सी डी, सी बी इक्वल टू क्या है, सी डी, वी कैन रिप्लेस सी डी इक्वल टू सी बी, सेंस वी गेट दिस प्रूफ। सो हमने पहले क्या क्या अप्लाई किया यहाँ पे, फिर से एक बार लास्ट पे क्या किया हमने, ए बी डी ट्रायंगल लिया, अगर ये पैरेलल है, सी ई इज पैरेलल टू बी डी, तो हम लिख सकते हैं ए सी अपॉन सी डी इक्वल टू ए ई अपॉन ई बी, ये दोनों प्रोपोर्शन में रहेंगे बाय बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम। सो हमें सी बी इक्वल टू सी डी मिल चुका है, तो हम सी डी इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, सी बी, सिंपली वी हैव रिप्लेस दिस वैल्यूज। आई होप यू आर क्लियर दिस ऑल द वैल्यूज और अंडरस्टैंड द थ्योरम वेरी वेल। नाउ लेट्स सी द नेक्स्ट प्रॉब्लम्स ऑफ प्रॉब्लम्स ऑन बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम। नाउ लेट्स सी दिस इज अ प्रॉब्लम ऑन बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम। फर्स्ट ऑफ ऑल रीड अ प्रॉब्लम, ए बी सी में डी इज पैरेलल, तो ए पैरेलल है इसको, तो हम लिख सकते हैं ऑब्वियसली बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम का प्रॉब्लम है, दिख रहा है ट्रायंगल से। सो हमें डी बी पता है, ए डी पता है और ई सी पता है, सो हमें क्या निकलना है, ए बाय बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम वी कैन राइट ए डी अपॉन डी बी इक्वल टू ए ए अपॉन ई सी। सो ऑल पुट द ऑल द वैल्यूज विथ रिस्पेक्टिव्स, आफ्टर पुटिंग वैल्यूज वी गेट 1.8 इंटू 7.2 अपॉन 5.4। सो हमें ए इक्वल टू ए मिल चुका है, सो इसे अगर फर्दर सॉल्व करूँगा तो मुझे ए इक्वल टू 2.4 मिलेगा। सो आई होप यहाँ पे सिंपल वैल्यूज डालना है और आपको आंसर्स मिल जाएंगे। इन योर प्रैक्टिस सेट 1.2 में भी आपको इस टाइप के प्रॉब्लम्स मिलेंगे, यू हैव टू ट्राई दिस प्रॉब्लम एट योर होम ओन। Now let's see the next problem. In triangle PQR, read the problem. In triangle PQR, angle R is a bisect by RS. Angle R को क्या कर रहे हैं? Bisect कर रहे हैं किससे? RS से. So PR is given, PS is also given, and PQ is also given, RQ is also given. So now properties of angle bisector, we can say that PS upon SQ equal to PR upon RQ। सो हमने वैल्यूज डालना है सिर्फ, आफ्टर पुटिंग द वैल्यूज वी गेट SQ इक्वल टू 12 इंटू 20 डिवाइडेड बाई 15
इसे और फर्दर सॉल्व करूंगा आगे, तो मुझे लगा एस क्यू इक्वल टू 16। आई होप यू हैव क्लियर ऑल द डाउट्स रिगार्डिंग दिस टू प्रॉब्लम्स एंड अ थ्योरम। इफ यू हैव एनी डाउट रिगार्डिंग योर थ्योरम और प्रॉब्लम्स, प्लीज मेंशन इन अ कमेंट सेक्शन। योर एवरी डाउट्स विल बी सॉल्व इन अ कमेंट सेक्शन और प्रोवाइड अ राइट सोल्यूशन और अ गाइडेंस टू योर पर्टिकुलर क्वेश्चंस और आंसर क्वेश्चंस। नाउ थैंक यू फॉर वॉचिंग सक्सेस एजुटेक। डोंट फॉरगेट लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू अवर चैनल।